हाय फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका हमारी इस नई वीडियो में। आज हम लोग नोकिया C12 प्रो को फ्लैश करूँगा। इसमें अक्सर प्रॉब्लम क्या आता है, जैसे कि आपने ये UMT में इसका FRP करोगे तो डिवाइस करप्टेड करके शो करेगा, तो वो प्रॉब्लम आता है। और कभी कभी ऐसा होता है वो उसको फ्लैश करने के बाद ना ये डेड हो जाता है, उसका फाइल से नहीं मिल पाता, इस कारण से वो डेड हो जाता है। तो आज हम ये दोनों प्रॉब्लम एक ही फाइल से सॉल्व करेंगे। सिंपली फाइल मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, उससे फ्लैश कर देना है। AMT टूल में हो जाएगा आपका 100%। ये पेड फाइल है, आप मुझसे कांटेक्ट करोगे, मैं इसका पासवर्ड दे दूँगा। थैंक यू। वीडियो को लास्ट तक देखिए।